राधे। आज मैं काढ़ा बनाने जा रही हूँ जो सर्दी जुकाम खांसी और गले की कोई प्रॉब्लम, गले में दर्द हो, खराश हो, उसके लिए बनाया जाता है। तो देखिए, सबसे पहले ये है जराकुश। इसको गमले में लगा लीजिए, इस पौधे को चाहे मिट्टी में लगा लीजिए, ये ज़रूर लगाना चाहिए घर में, अब पकड़ लेता है। तो ये गले के लिए रामबाण है। ये चाय में भी उबाल के, जैसे चाय पत्ती डालती है तभी धुल के अब काट ले रहे हैं। पूरा जराकुश है। जराकुश ले ली। ये तुलसी पत्ता देखिए, अब जराकुश को यहाँ रख देती हूँ। तुलसी पत्ता इतना ले आई और धुल ली हूँ। ये 21 काली मिर्च, 2 छोटी इलायची, 21 लौंग और ये देखिए अदरक, और इसमें से थोड़ी सी हल्दी लूँगी, उसमें डालूँगी। और ये रहा अजवाइन, इसमें से 1 चम्मच अजवाइन भी डालूँगी, इसमें अजवाइन भी डालूँगी। और फिर इसमें नमक, समुद्री नमक और सेंधा नमक, दोनों नमक से भी डालूँगी। और अगर चाहिए तो गुड़ भी डाल सकते हैं। पीते समय उसमें शहद डाल के पिएंगे, शहद भी बहुत फ़ायदा करता है। तो इन सब चीज़ों को लेके, और जिसमें कोई प्रॉब्लम या कोई वायरल, इससे ठीक होता है। तो जिसमें अदरक को कूट लेंगे, काली मिर्च को भी कूट लेंगे और छोटी इलायची भी कूट लेंगे, फिर तुलसी पत्ता भी, जराकुश को तो ऐसे ही डाल देंगे कि ये सारे चीज़ कूट के ऐसे फिर उसमें डाल के और खौलाऊंगी। तो छन्नी से लास्ट में छान लेंगे जब बन जाएगा तो, और फिर पिएंगे जैसे चाय पीते हैं, कप में लेकर। गरम गरम पीना रहेगा तभी फ़ायदा करेगा, और सोते समय तो अवश्य पीना रहेगा। दिन में 3-4 बार पीना है, 4 बार, सुबह, दोपहर, शाम और सोते समय रात्रि को। कूटने से पूरा रस उसमें मिलता है। गैस जलाई और 1 किलो से ज़्यादा ही पानी रखी हूँ, क्योंकि सबको पीना है घर में। थोड़ा सा जिसको सर्दी के साथ में ही डाल देंगे, पूरा जितना कूट के रखी हूँ सब साथ में ही डाल देंगे। इसमें सब डाल देंगे, धुल के रखी हूँ काट के, वो भी डाल। 1 चम्मच अजवाइन ये भी डाल दिए, भी गले के लिए बहुत फ़ायदा करता है। अब इसमें हल्दी भी डाल दिए, आधा चम्मच हल्दी। अब इसको उसके बाद 10 मिनट खौल जाता है तो इसमें सेंधा नमक और समुद्री नमक 1-1 चम्मच भर के, 2 चम्मच इसमें नमक। अब इसमें नमक डाल रही हूँ, देखिए 10 मिनट से पानी खौल रहा है। 1 चम्मच समुद्री नमक और 1 चम्मच सेंधा नमक डाल दी। फिर जब और खूब खौल के और कम पानी हो जाएगा तब इसमें छान लेंगे, और छान के उसमें हनी, मधु आते भी रहना है और ये खौलता रहे। देखिए कैसे खौल रहा है। पानी जल जाएगा तब इसको बंद कर देंगे। देखिए करेंगे, फिर इसको छानेंगे, उसमें हनी, मधु मिलाएंगे और थोड़ा थोड़ा सब लोग लेकर पिएंगे। फिर सोते समय गरम गरम थोड़ा थोड़ा फिर पी के नीचे उतार दिया है। अब इसमें मैं शहद डाल रही हूँ,
इसमें शहद मिला रही हूँ। इसको धीरे धीरे घूंट घूंट बड़े आराम से जैसे चाय पीते हैं धीरे धीरे पीना है, और फिर सोते समय भी पीना है। रामबाण है गले के लिए, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ये हर आदमी के पास पहुँचे, इससे उसको लाभ मिले। जय हिंद।